आज की तरतीब पे खुले खुले हो के जरा थोड़ा खुले खुले हो जाएंगे। الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد سورة الرحمن کی تفسیر چل رہی تھی آج کی آیات ہیں وَلِمَنْ خَوْفَ مُقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا اس کے لیے دو جنتیں ہوں گی۔ اب دو جنتوں کا ترجمہ مفسرین نے یوں کیا ہے کہ جنت میں دو گھر ملیں گے، جیسے ایک آدمی کا گھر فیصلوان میں بھی ہے، کراچی میں بھی ہے، جنگ میں بھی ہے اور دبئی میں بھی ہے، بعض لوگوں کا ایک گھر لاہور میں ہوتا ہے اور ایک گھر مکہ مکرمہ میں ہوتا ہے۔ تو دنیا میں بھی دو دو گھر ہوتے ہیں۔ تو جو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے لوگ ہوں گے، گناہوں سے بچنے والے لوگ ہوں گے، ان پر اللہ کا یہ خاص احسان ہوگا، اللہ ان کو جنت میں دو گھر عطا فرمائیں گے۔ اور بعض مفسرین نے کہا نہیں، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اس کو دو جنتیں ملیں گی، ای جنت دنیا و جنت الآخرہ۔ آخرت میں تو اللہ اس کو جنت دیں گے ہی صحیح، اللہ اس کی دنیا کی زندگی کو بھی جنت کا نمونہ بنا دیں گے، تو دو جنتیں ہو جائیں گی۔ اور واقعی ایسا ہوتا ہے کہ جو بندہ گناہوں سے بچ کے زندگی گزارتا ہے، اللہ اس کی دنیا کو جنت کا نمونہ بنا دیتے ہیں، کوئی ان کو غم نہیں ہوتا، کوئی پریشانی نہیں ہوتی۔ ہمارے لیے پریشانیاں ہوتی ہیں جو ہمیں بے چین کر دیتی ہیں، اور ان کی پریشانیاں صرف ظاہر میں نظر آتی ہیں، ان کا دل پریشان نہیں ہوتا۔ اللہ والوں کی مثال ایسی ہے جیسے شیشے کا بنا ہوا کمرہ، ایئر کنڈیشن، تو انسان اس کے اندر بہت مزے کے ساتھ بیٹھا ہے، کھا پی رہا ہے اور انجوائے کر رہا ہے، اور باہر آندھی چل پڑے، تیز آندھی، اب وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے کہ چکر چل رہے ہیں، درخت گر رہے ہیں، چیزیں ادھر سے ادھر کے ادھر جا رہی ہیں، طوفان مچا ہوا ہے، مگر اس پر اس طوفان کا کوئی اثر نہیں ہوتا، اس لیے وہ تو شیشے کے کمرے کے اندر ہوتا ہے۔ جو طوفان ہوتا ہے وہ باہر ہوتا ہے، اس تک نہیں پہنچ سکتا۔ یہی مثال اللہ والوں کی ہے کہ اللہ والوں پر پریشانیاں آتی ہیں مگر ان کے ظاہر تک رہتی ہیں، ان کے دل تک رسائی نہیں پا سکتی۔ ان پریشانیوں میں بھی ان کے دل بہت مطمئن ہوتے ہیں، کر رہا تھا میرے عزم کا طواف، طوفان کر رہا تھا میرے عزم کا طواف، دنیا سمجھ رہی تھی کہ کشتی بھنور میں ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کشتی بھنور میں آ گئی، حالانکہ وہ تو طوفان ان کا طواف کر رہا ہوتا ہے۔ اس لیے دنیا کی زندگی جنت کا نمونہ بن جاتی ہے۔ چنانچہ بعض بزرگوں نے تو خود فرمایا کہ جنت کا مزہ آ رہا ہے، یعنی جیسا سکون بندے کو جنت میں ملے گا ویسا سکون اللہ بندے کو دنیا میں دے دیتے ہیں۔ حضرت مولانا قاسم نوتی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جگہ فرمایا ہے کہ جنت میں جنتی کو جو جنت ملے گی
तो अल्लाह ताला गोया उसको एक छोटी सी खुदाई दे देंगे, जो सोचेगा जो चाहेगा वो हो जाएगा। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तदअउन, तो जो चाहेगा वही होगा। और उसी का एक नमूना अल्लाह अल्लाह वालों को दुनिया में दिखा देते हैं। जो वाकई अल्लाह वाला बन जाता है उसकी ज़ुबान से बात निकलती है, अल्लाह उसको पूरा कर देते हैं और उसको मकाम तस्खीर अता फरमा देते हैं। सही उमर रज़ी अल्लाह तआला का हाल देखिए, मदीना तैयबा में है तो ज़मीन में ज़लज़ला आया, तो उन्होंने अपना पांव ज़मीन के ऊपर मारा और कहा है ज़मीन तू क्यों हिलती है, क्या मैंने तेरे ऊपर अदल कायम नहीं किया। ज़मीन का ज़लज़ला ख़त्म हो जाता है। खुतबा देते हुए कहते हैं या सारियत अल जबल, और उनके ये अल्फाज हवा सैकड़ों मील दूर तक पहुंचा देती है। दया नील का पानी साल में बंद हो जाता था और वहाँ के लोग एक खूबसूरत लड़की को दरिया में डालते थे और उसकी कुर्बानी देने पर पानी फिर चलता था। जब मुसलमानों ने मिस्र फतह किया तो एक वक्त आया कि दया नील का पानी बंद हो गया, तो जो मुसलमान कमांडर इन चीफ थे उन्होंने हज़रत उमर नानों से पूछा कि हज़रत यहाँ की दस एक तरतीब तो ये है, अब हमने यहाँ कब्ज़ा कर लिया तो हम क्या करें। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ने दरिया नील के नाम ख़त लिखा, ऐ दरिया अगर तू अपनी मर्ज़ी से चलता है तो मत चल, और अगर अल्लाह की मर्ज़ी से चलता है तो अमीर मोमिनीन उमर अल ख़त्ताब से हुक्म देता है कि तू चल। और वो ख़त पानी के अंदर डलवाया गया, उस वक्त से दरिया नील का पानी चलना शुरू हुआ और आज तक फिर कभी बंद नहीं हुआ। तो हवा ने बात मानी, ज़मीन ने बात मानी, पानी ने बात मानी, आग ने भी बात मानी। मुनानों के ज़माने में पता चला कि एक तरफ से आग निकली है जो मदीना तैयबा की तरफ बढ़ रही है। उमर नानों ने तमीम ज़ाहिद नानों को बुलाया और फरमाया कि जाए आग जहाँ से निकली थी उसको वहीं वापस दाखिल कराएं। तमीम ज़ाहिद नानों गए, अहदीस में आता है जैसे कोई अपने कपड़े का एक हंटर बना लेते हैं ना, उन्होंने अपनी चादर का इस तरह हंटर बना लिया, आग की तरफ चादर फेंकते थे और आग पीछे हटती जाती थी, हत्ता कि जिस गार से निकली थी उसी गार में फिर वापस चली गई। हर के आशिक शुद्ध जमाल ज़ात रहा, उसके सैयद जुमला मौजूदात रहा। जो अल्लाह ताला की ज़ात का आशिक बन जाता है वो तमाम मखलूकात का सरदार बन जाता है, फिर सारी मखलूकात उसकी बात मानती हैं, हत्ता के जानवर भी बात मानते हैं। एक साहबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनका नाम था सफीना, एक दफ़ा बाहर रह गए, अपने काफिले से बिछड़ गए। अब वो परेशान थे कि जंगल में रास्ते का पता नहीं तो मैं काफिले तक कैसे पहुंचूंगा। इतने में उन्हें शेर नज़र आया, उन्होंने शेर को बुलाया कि शेर तू इंसानों की महक सूंघता है, तुझे पता चल जाता है, मुझे काफिले तक पहुंचा गया। शेर ने आके दो मिलाई खड़ा हो गया, वो शेर के ऊपर इस तरह बैठ के जैसे गधे के ऊपर बैठते हैं, और शेर उनको लेकर काफिले तक पहुँच जाकर फिर वापस आया। तो जो बंदा है मोमिन बनता है, जो अल्लाह का आशिक बनता है, इस तरह फिर सारी दुनिया का वो सरदार बन जाता है। चुनांचे जब ततारियों ने फतह किया मुसलमानों के इलाके को, बगदाद को, तो मुसलमान बहुत ज़्यादा उनसे खौफज़दा थे। एक शहर था उसका नाम था दरबंद। तातारियों ने सोचा कि अब दरबंद जाते हैं तो दरबंद के सारे लोग ही वहाँ से चले गए। सिर्फ एक बुजुर्ग थे, उनका नाम था सैयद अहमद दरबंदी, नक्सली सिद्धा के बुजुर्ग थे। वो बस मस्जिद के अंदर बैठे मुराकबा कर रहे थे, बाकी शहर के सारे लोग चले गए। जब तातारी शहजादा शहर में दाखिल हुआ तो वो हैरान हो गया कि हमारा रोब कितना है कि हमारे आने से पहले मुसलमानों ने खुद ही शहर खाली कर दिया। उसने लोगों से पूछा कि बताओ पूरे शहर में कोई बंदा है
उनसे इत्तला दी गई थी कि एक बूढ़ा सा बंदा है और वो मस्जिद के अंदर बैठा हुआ है, उसने कहा उसे गिरफ्तार करके मेरे पास लाओ। अहमद दरबंदी को बेड़ियाँ पहना दी गई, हाथ में हथकड़ियाँ लगा दी गई और उनको शहजादे के सामने पेश किया गया। शहजादे ने पूछा कि सारे शहर के लोग भाग गए, तुम क्यों नहीं भागे? उसने कहा जी मैं अपने घर को छोड़ के अल्लाह के घर में आ गया था, मस्जिद में आ गया था, अब मुझे किसी चीज़ की परवाह नहीं। उसने कहा अच्छा, अब तुम्हें जो गिरफ़्तार करके पेश किया तो क्या तुम्हारा अल्लाह तुम्हें छुड़वा लेगा? कहा हाँ। इसके बाद उन्होंने कहा अल्लाह, जैसे ही उन्होंने अल्लाह कहा ना, उनकी इतनी मोटी मोटी हथकड़ियाँ जो थी वो टूट के नीचे गिर गई। वो शहजादा बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ। फिर वो वक्तन फक्तन उनको मिलता रहा और 30 साल के बाद जब वो शहजादा बादशाह बना, उसने इस्लाम लाने का अपना इकरार कर लिया और उसकी वजह से सारी तातारी कौम जो थी वो मुसलमान हो गई। तो एक बंदे की वजह से अल्लाह ने फिर तख्त ताज मुसलमानों को वापस लौटा दिया और अल्लाह ने उनके दुनिया में इज्जतें दिखा दी। अल्लामा इकबाल ने क्या प्यारे शेर कहे हैं, हाथ है अल्लाह का बंदा मोमिन का हाथ, गालिबो कार आफरी कार कुशा कार साथ, खाकी व नूरी निहाद बंदा मौला सिफात, हर दो जहाँ से गनी उसका दिले बेनियाज, उसकी उम्मीदें कलील उसके मकासद जलील, उसकी अदा दिल फरेब उसकी निगाह दिल नवाज, नर्म गमे दुफ्तजू नर्म गमे गुफ्तगू गर्म दमे जुफ्तजू, रिज्म हो या बज्म हो पाक दिल पाक साथ, अक्ल की मंजिल है वो इश्क का हासिल है वो, हल्के आफाक में गर्मी महफिल है वो। तो जो बंदा सही मानों में मोमिन बन जाता है, अल्लाह ताला उसकी दुनिया की ज़िंदगी को जन्नत का नमूना बना देते हैं। वलीमन खौफ मकाम रब्बी ही जन्नतान, और जो अपने रब के सामने खड़े होने से डर गया उसको अल्लाह ताला दो जन्नतें अता फरमाएंगे। एक जन्नत उसको आखिरत में मिलेगी और एक अल्लाह ताला दुनिया की ज़िंदगी को भी उसके लिए जन्नत का नमूना बना देंगे। चुनांचे गुनाहों से बचने पर अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बरकतें बंदे को इस दुनिया में नसीब होती हैं। किताबों में एक वाक्य लिखा है कि मिस्र का एक लोहार था, वो गर्म लोहे को हाथ से उठा लेता था और गर्म लोहा उसके जिस्म को नहीं दबाता था, जलाता था। एक दिन किसी ने उससे पूछा कि ये क्या मामला है, आग जलाती है, आप बिल्कुल सुर्ख गर्म लोहे को अपने हाथ से निकाल लेते हैं आग से और आपके हाथ को आग नहीं जलाती? उसने कहा भाई मैं कोई बहुत बड़ा वली नहीं हूँ, कोई बड़ा बुज़ुर्ग नहीं हूँ, एक आम सा आदमी हूँ, गुनाहगार हूँ, खताकार हूँ, लेकिन किसी की दुआ मुझे लग गई। उसने किसकी दुआ लग गई? कहने लगा कि मैं अपना काम कर रहा था, मेरे पास एक औरत आई, शक्ल व सूरत की अच्छी थी, मुझे कहने लगी कि मुझे कुछ ज़रूरत है, मुझे पैसे दे दें। तो मुझे शैतान ने उकसाया, मैंने उससे कहा अच्छा मैं तुझे पैसे दे देता हूँ, इसके बदले तू मेरी ख्वाहिश पूरी कर दे। वो हिचकिचाती रही पहले तो, लेकिन चूंकि मजबूर थी कहने लगी चलो ठीक है। मैंने उसको पैसे दे दिए। फिर जब मैंने उसे कहा कि अब मुझे भी ख्वाहिश पूरी करने दो, तो वो मुझे कहने लगी देखो मैंने कभी गुनाह नहीं किया, तुम अल्लाह की मोहर को मत तोड़ो, क्यों गुनाह करते हो? मेरे दिल में नरमी आ गई
और मैंने कहा ठीक है चलो पैसे तो मैंने तुम्हें दे दिए हैं, तुम यहाँ से चली जाओ। जब वो जाने लगी तो उसने मुझे दुआ दी, या अल्लाह इस बंदे ने गुनाह को छोड़ा है तो इसके बदले इसको दुनिया आखिरत की आग से बचा लेना। उसकी दुआ ऐसी लगी कि उस दिन से जब मैं आग में हाथ डालता हूँ आग मेरे हाथ को नहीं जलाती। तो यूँ अल्लाह ताला गुनाहों से बचने वालों को दुनिया और आखिरत की इज्जत अता फरमाते हैं। चुनाचे फरमाया वले मन खौफ मकाम रब्बे ही जन्नतान कभी ए आला रब्बी कुमात कर जीवान, बस है जिनों और इंसानों तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। ज़वाता अफनान, दो सुर्ख बाग, दो बाग होंगे सब ज्यादा शाखों वाले, अगर दरख्त हो और उसकी शाखें कम हो तो दरख्त अच्छे नहीं लगते, खूबसूरत वही दरख्त लगते हैं जिनकी शाखें बहुत ज्यादा हों, वो पत्तों से और फूल फलों फूलों से लदे हुए होते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनके लिए दो बाग होंगे जो बहुत ज़्यादा गहरे सब्ज होंगे और पत्तों से और फलों से लदे हुए होंगे। कभी ये आला रब्बी कुमात कर दीबान, बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को छुटलाओगे। की हिमा ईनान तजरियान, उसमें दो चश्मे होंगे जिनमें से पानी जारी होगा। कभी अय आला रब्बी कुमात कर दीबान, बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को छुटलाओगे। फी इमाम बिल्कुल लिफाकियत दौजान, और उस बाग में हर फल का जोड़ा होगा। हर फल का जोड़े से क्या मतलब कि खुश फल भी होगा तर फल भी होगा, जैसे खजूरें तर भी खाई जाती हैं और खुश करके भी खाई जाती हैं, तो वहाँ भी इसी तरह होगा कि हर फल दो तरह का होगा। कभी अय आला रब्बी कुमात का जीबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। मुत्तकीन अला फुर्शिन बदाइन व इस्तबरक, तो जन्नती लोग बैठे हुए होंगे अपने बिस्तरों के ऊपर जिनके अस्तर रेशम के होंगे, यानी अगर उनके गिलाफ रेशम के हैं तो अंदर कितनी नरम चीज होगी उनके अंदर। इन नरम बिस्तरों के ऊपर वो बैठे होंगे। बदनल जन्नत इन दान, और उनके फल उनके बहुत करीब होंगे। हदीस मुबारक में आता है कि जन्नती को फल तोड़ने की जरूरत पेश नहीं आएगी, वो इरादा करेगा बैठा होगा लेटा होगा या खड़ा होगा तो फल वाली शाख उसके करीब हो जाएगी और वो फल को वहीं बैठे बैठे देगा, उसको कहीं जाने की भी जरूरत नहीं है। अल्लाह ताला जिस जगह पर वो बैठा है वहीं पर उसको फल पहुँचाएंगे। वजनल जन्नत निदान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, बस अपने रब की तुम कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। फ़ीहिन्न क़ासिरातु तर्फ़, और उसमें औरतें भी होंगी जो अपनी निगाहें नीची रखने वाली होंगी, जो बाहिया औरतें होती हैं उनकी निगाहें नीची होती हैं, और मर्दों के लिए ये खुशी की बात होती है कि उनकी बीवियाँ निगाहों की हिफाजत करने वाली हों। खामिन की तरफ उनकी निगाह उठे किसी और तरफ उठे ही नहीं, तो उनके बारे में अल्लाह फरमाते हैं कि जन्नत में उनकी बीवियाँ ऐसी होंगी कासिरात तरफ, वो अपनी निगाहों को नीचे रखने वाली होंगी। लन यतमिथुन्न इंसुन क़ब्लहुम वला जान, उनको किसी जिन और किसी इंसान ने छुआ ही नहीं होगा, यानी जो जिन औरतें होंगी उनको जिन मर्द ने नहीं छुआ होगा और जो इंसान औरतें होंगी उनको किसी इंसान ने नहीं छुआ होगा। इससे कहने का मतलब ये कि वो बाकरा औरतें होंगी और ऐसी औरतें होंगी जो बिल्कुल पाक बाज औरतें होती हैं। अल्लाह ताला उनको जन्नत में ऐसी बीवियाँ भी अता फरमाएंगे। जन्नत में मोमिन को उसकी बीवी भी मिलेगी और बीवी के साथ बहुत सारी हूरें भी मिलेंगी। अब नौजवान लोग जो हैं वो इस तस्वीर को सुन के बड़ा खुश होते हैं।
इस पर किसी ने शेर बनाया है, जन्नत में जब मोमिन जाएगा तो कैसी वो घड़ी होगी, सुनाए हमने हूरों के साथ बीवी भी खड़ी होगी। तो परेशान होने की बात नहीं, दो वजूहात से। एक तो ये कि बीवियों के अंदर जो दुनिया के अंदर होता है ना कीना हसद, ये चीज़ें, वो जन्नत में नहीं होगा। और दूसरा ये कि जन्नत में गुनाह नहीं होगा, लिहाजा अगर मर्द को काम करने वाली औरतें मिल भी जाएंगी तो वो हूरें जन्नत की मासियाँ होंगी, घर की मालिका इंसान की अपनी बीवी होगी। अब जो अच्छे लोग होते हैं वो अपनी बीवी के साथ जो ताल्लुक रखते हैं वो घर की मासियों को तो उस नज़र से नहीं देख सकते, इसलिए हूरें जितनी भी होंगी वो हकीकत में बीवी की खिदमत के लिए होंगी। एक मोमना औरत को एक हूरे ईन अता की जाएगी और एक हूरे ईन की 70,000 हूरे और खादमा होंगी। अब इतनी हूरों का किसी बंदे ने अचार डालना होता है? इसका मतलब ये कि काम के लिए जैसे बड़ा घर होता है ना तो दो काम करने वालियाँ काफ़ी नहीं होती, 10-12 रखनी पड़ती हैं। महलात में सैकड़ों औरतें होती हैं जो काम के लिए रखी जाती हैं। तो जन्नत में तो एक शाही होगी जो अल्लाह बंदे को अता फरमाएंगे, तो अगर जन्नत में हज़ारों काम करने वाली भी औरतें मिल जाएं तो कौन सी अचंभे की बात है, जो उनके जिम्मे काम होगा वो कर रही होंगी। अच्छा, ये हूरें कौन होंगी? ये अल्लाह ताला ने जन्नती मखलूक है जो बनाई ही मोमनों के लिए होगी। चुनाचे मौदूदी साहब ने यहाँ पर गलती खाई, उन्होंने अपने तफसीर में लिखा कि काफरों की जो छोटी बेटियाँ होती हैं ना लड़कियाँ, और बलूगत से पहले फौत हो जाती हैं, उनको अल्लाह ताला जन्नत में हूरे बनाकर मोमनों को अता कर देंगे। ये उनकी गलती थी, उलमा ने इस पर उनका ताकुब किया तो वो कहने लगे जी कि उलमा मेरे पीछे पड़ गए हैं, मैं क्या करूं। लेकिन उनको ये बात समझ ना आई कि हूरे खाकी मखलूक नहीं हैं, हूरे नूरी मखलूक हैं। उनको अल्लाह ने कस्तूरी से और ज़ाफ़रान से और खुशबू से बनाया है, हम मिट्टी से बने हैं और ऐसे हैं। जो कस्तूरी की खुशबू से मखलूक बनी होगी वो क्या होगी? उनका खमीर ही खुशबू से है, वो खाकी मखलूक नहीं है। इसलिए नबी साहब ने फरमाया कि एक हूर इतनी खूबसूरत होगी कि अगर आसमान दुनिया से नीचे अपनी एक उंगली निकाल दे तो सूरज की रोशनी मांद पड़ जाए, अगर मुर्दे से कलाम कर दे तो मुर्दा जिंदा हो जाए, अगर समुंदर के अंदर अपनी थूक डाल दे तो समुंदर का पानी मीठा हो जाए। ये खिदमतगार होगी औरत जो अल्लाह ताला मोमिन की बीवी को दुनिया में आखिरत में अता फरमाएंगे। वाकई ये कि आखिरत में अगर किसी बंदे ने भी अपनी ख्वाहिश पूरी करनी है तो मर्द के लिए उसकी बीवी वहाँ मौजूद होगी। अब सवाल पैदा होता है कि कोई बंदा अगर कुंवारा फौत हो गया तो भाई जो कुंवारा फौत हो गया तो अल्लाह किसी हूर को उसकी बीवी बना देंगे। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन ने पूछा, ऐ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हूरें जन्नती औरतों से ज़्यादा खूबसूरत होंगी? तो नबी साहब ने फरमाया, नहीं, जन्नती औरतें इतनी खूबसूरत होंगी कि हूरें उनके चेहरे को देखकर ताज्जुब किया करेगी। यानी हूरें अगर इतनी खूबसूरत हैं तो मोमिन की बीवी वहाँ कितनी खूबसूरत होगी कि हूरें उन औरतों को देख के जो मोमना हैं ताज्जुब किया करेंगी। उन्होंने पूछा कि ये नूर उनको कहाँ से मिलेगा? तो नबी इंसान ने फरमाया, क्या उन्होंने दुनिया में नमाजें नहीं पढ़ी, रोजे नहीं रखे? इन मोमना औरतों ने जो दुनिया में पर्दे का ख्याल रखा, नमाजें पढ़ी, रोजे रखे, इस मुशक्क़त की वजह से
अल्लाह ताला क़यामत के दिन इनको चेहरे का नूर अता फरमाएंगे, वो ऐसा होगा कि उसके ऊपर हूरे भी ताज्जुब किया करेंगे, इतना खूबसूरत इनको बना देंगे। उस वक्त ये खुश होंगी, हम अच्छा किया, हम दुनिया में नकाब किया करती थी, अपना चेहरा गैर मर्दों से छुपाती थी, उसके बदले आज अल्लाह ने हमारे चेहरे को कितना खूबसूरत कर दिया। अब चूंकि दुनिया में दिल के अंदर बहुत गंद होता है, तो जैसा गंद होता है वैसे ख्याल आते हैं। चुनाचे बाद लोग सवाल पूछते हैं, ओ जी मर्दों को मिलेंगी हूरें तो औरतों को क्या मिलेगा? भी औरतों को उनका खामिन मिलेगा, वो कोई दुनिया नहीं है कि जहाँ एक औरत जो है वो एक कर तो बीवी है और दूसरों के साथ नजायज ताल्लुकात बना के रखती है, वो जन्नत है। सब गंद दिल से निकल जाएगा, साफ शफाफ दिल होंगे तो बीवी अपने खामिन के साथ बहुत मुतमिन होगी, उसको इधर उधर मर्दों की जरूरत ही नहीं। चुनाचे उलमा ने इस बात को यूँ समझाया है कि एक अफसर होना तो उसके कई मातहतों तो अच्छा लगता है कि ये चार बंदे इसके मातहत हैं या दस बंदे इसके मातहत हैं, तो एक मर्द की एक बीवी हो, दो बीवी हो, तीन हो, चार हो तो अच्छा लगता है, उसकी ज़्यादा बीवियाँ खिदमत वाली हैं। लेकिन अगर किसी मातहत के हाकिम ज़्यादा हो तो वो मुसीबत में हो जाती है। अब किसी औरत पर रोब जमाने वाले दो तीन मर्द हों तो उसकी क्या हालत होगी? चुनाचे औरत के लिए खामदों का ज़्यादा होना उसकी इज्जत नहीं, उसकी जिल्लत है। वो कहती है मैं किसकी बात मानूँ, इसकी मानूँ या इसकी मानूँ? ऐसे होता है ना। तो खामिन बीवी के लिए इज्जत यह है उसका खामिन एक हो, और खामिन के लिए इज्जत यह है कि उसकी बीवियाँ कई हों। तो आखिरत में जो नेक बीवी होगी वो अपने खामिन के साथ मुतमैन होगी, न उनके खामिन वहाँ बीमार होंगे, न उनके खामिन वहाँ पर कोई ज़्यादा उम्र के होंगे, वो अपने खामिनों के साथ खुशी का वक्त गुजारेंगी, लिहाजा वो वहाँ पर मुतमैन होंगी। तो इसलिए मर्दों को हूरें मिलेंगी और औरतों को उनके हस्बैंड मिलेंगे वहाँ। और जो नेक औरतें होती हैं वो तो हस्बैंड के साथ किसी आप किसी को आँख उठा के नहीं देती, वो किसी को जरूरत नहीं देती कि उनके जिस्म को हाथ लगाए। और फिर ये तो जन्नती हूरों की सरदार औरतें होंगी, ये पाक पाक औरतें कहाँ पसंद करेंगी कि कोई गैर औरतें के करीब, गैर मर्द इनके करीब आए। लेकिन चूंकि दुनियादार लड़कियाँ उनकी सोच भी उल्टी सीधी होती है, तो वो पूछती है कि मौलवी साहब ये बताओ जन्नत में औरतों को क्या मिलेगा? एक लड़की ने मुझे कहा कि क्या और मर्दों को हूरे मिलेंगी तो औरत को क्या मिलेगा? मैंने कहा हूरे मिलेंगे। यूके में एक लड़की थी, वो थी कोई पठान लड़की सरहद साइड की, उसका उसकी स्पेशलाइजेशन यही थी, जो आने वाले आलिम होते थे वो उनके साथ बहस करती थी, नौकरी अच्छी थी, तनख्वाह अच्छी थी, और वो कहती थी जी कि मर्द चार शादियां कर सकता है तो औरत चार मर्द क्यों नहीं कर सकती। उसको मैंने समझाया कि भाई अल्लाह ताला का ये बनाया हुआ निज़ाम है तो हमें मान लेना चाहिए। और जी अल्लाह ताला ने तो बना दिया, लेकिन बात समझ में भी तो आनी चाहिए ना, हमें समझ नहीं आती, आप हमें समझाएं। मैंने कहा कि अल्लाह ने मर्द को औरत के ऊपर फजीलत दी है। और जी दी होगी पहले ज़माने में जब मर्द औरतों के ऊपर हावी थे, आज तो औरतें भी तालीम याफ्ता हैं, जॉब करती हैं, कमाती हैं, अपनी ज़िंदगी गुजार सकती हैं, तो आजकल क्या ज़रूरत है हमें कि हम एक ही मर्द से शादी करें, हम चार से क्यों नहीं कर सकते? फिर मैंने उसे कहा कि देखो मर्द औरत के ऊपर खर्च करता है, उसकी जिम्मेदारी उठाता है। कहने लगी नहीं, अब तो औरतें मर्द पर खर्च करती हैं, मेरी इतनी तनख्वाह है और मेरे खामिन की तनख्वाह इसके मुकाबले में कुछ भी नहीं, तो मैं चाहूँ तो मैं चार खामिन रख सकती हूँ, तो मुझे क्यों रोका जाता है? मैं समझ गया कि ये अब दिमाग में इसके फितना आया हुआ है और जल्दी नहीं समझेगी। तो मैंने कहा कि अच्छा बात देखो, अंग्रेज़ों में तो शादी का मतलब होता है लड़के और लड़की का आपस में ताल्लुक़,
बाकी घर वाले करीब नहीं आते। हम मुसलमानों में तो ये एक ख़ानदान का रिश्ता होता है, दो ख़ानदानों की जोड़ होता है अपन। कहने लगी हाँ ये तो है। मैंने कहा अच्छा ये बताए कि आप कहती हैं कि चार मर्द होने चाहिए, तो चार तो होंगे खाविन और चार होंगी आपकी सासें, और अगर हर औरत की छः छः बेटियाँ हुई तो छः चौक 24 आपकी नंदे होंगी। अब जैसे ही मैंने नंदों का नाम लिया ना कि 24 नंदे होंगे, कहने लगे नहीं एक ही ठीक है। मैंने कहा अब दिमाग सीधा हुआ, नंदों से बहुत डरती हैं। तौबा तौबा तौबा। तो न इनको चार सासें गंवा रहे हैं न 24 नंदे गंवा रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने जन्नत में जन्नतियों के लिए बीवियां बनाई हैं, और उनकी बीवियों का हुस्न इतना ज्यादा हो जाएगा कि जन्नती हूरे उनको देखकर ताज्जुब किया करेंगी। और जो कि दिल पाक होंगे, इसलिए कोई मर्द ऐसा नहीं होगा जो गैर औरत की तरफ आँख उठा के देखे, या कोई औरत ऐसी नहीं होगी जो गैर मर्द की तरफ आँख उठा के। वो दुनिया नहीं है, वो जन्नत है, वो अल्लाह के पाकीज़ा बंदों की जगह है। मैंने एक मरतबा घर में जन्नत का तफसीली तज़किरा किया। सैफुल्ला उस वक्त मोहम्मद नाफे छोटे के बराबर था, तो कोई एक डेढ़ घंटा मैंने तफसील के साथ जन्नत के बारे में बताया। तो मैंने पूछा बेटा क्यों हाथ पकड़े, कहते अबू जी आपने जन्नत के बारे में बताया है ना। मैंने कहा हाँ। कहते फिर चले चले फिर। तो मैंने फिर उसे कहा कि ऐसे जल्दी जन्नत नहीं बंदा जा सकता, जब वक्त आएगा अल्लाह ताला हमें पहुंचा दे, हम अल्लाह से दुआ करते हैं। अब उसमें मैंने तज़करा भी किया, हूरेइन का तज़करा, हूर का तज़करा। जब अल्लाह ने किया है तो हम कैसे नहीं करेंगे, हम भी किया। तो हमारी लाहौर से खातून मेहमान आई हुई थी, उसने सारा तज़करा सुना और वापस जाके अपने खामिन को उसने कहा, तज़करा सुना के कहने लगा मेरे साथ एक वादा करो। वो औरत अपने खामिन को कहने लगी मेरे साथ एक वादा करो। हमें ने कहा क्या वादा। कहने का वादा ये करो कि जन्नत में जब अल्लाह ताला आपको हूर देगा ना, तो आपने कहना है अल्लाह मुझे कोई हूर नहीं चाहिए, बस मेरे पास सिर्फ बीवी रहेगी। तो औरतें हूर के तज़किरे सुन के परेशान होती हैं और मर्द खुशियां मना रहे होते हैं, मगर इसको पाकीज़ा दिल के साथ ये बहुत सारे लोग होते हैं। आप देखें दुनिया में भी कोई बड़ा VIP आता है तो उसको फूल पेश करने के लिए छोटे बच्चे या बच्ची को भेजते हैं। अब फूल तो बड़ा बंदा भी पेश कर सकता है, मगर बच्चों की मासूमियत इतनी प्यारी होती है कि वो किसी को फूल देते हुए अच्छे लगते हैं और बंदा रिसीव करता हुआ इससे खुश होता है। तो अगर दुनिया में छोटे बच्चों से ऐसा काम करवा के खुश होते हैं, तो अल्लाह ने भी जन्नत में छोटी उम्र के तो तुम आओगे तुम तो बादशाह होगे और तुम्हारे लिए छोटे बच्चे होंगे जो तुम्हारी खिदमत किया करेंगे। बाद लोग इतराज करते हैं वो जी मुसलमान बच्चों से बेगार लेते हैं, तो जन्नत में ही बच्चों से काम लिए जाएंगे। भाई अल्लाह उनको पैदा ही खिदमत के लिए करेंगे, तो खिदमत करनी उनके लिए बेगार नहीं होगी, उनके लिए इज्जत होगी। इसलिए मुसलमानों का जो हूर गिलमान का कंसेप्ट है उसके ऊपर कोई इतराज़ नहीं किया जा सकता। फिर अल्लाह फरमाते हैं फबी अय्या अला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन कौन से नियमतों को जुटलाओगे। अल्लाह फरमाते हैं का अन्नहुन्नल याकूत वल मरजान, वो तो याकूत और मरजान की जैसी खूबसूरत होंगी। याकूत कहते हैं रूबी को। अब आप बताएं रूबी का पत्थर कितना खूबसूरत होता है, औरतें उसको अंगूठियों में लगवाती हैं और जो दुनिया की मलकाएं हैं वो उसको अपने ताज में सजाती हैं रूबी को। अल्लाह ने उसकी मिसाल दी कि वो जो जन्नत में मुसलमानों की बीवियां होंगी उनको अल्लाह ताला रूबी की तरह खूबसूरत बना देंगे।
कभी आई आला ये रब मातु का जीवान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नियमतों को जुटलाओगे। देखें जब लकड़ी का फर्नीचर बनाया जाता है ना तो बहुत ही भद्दा होता है फर्नीचर। आखिर के ऊपर एक पॉलिश होती है, उसका नाम होता है लेकर। वो लेकर जब चढ़ा देते हैं तो ऐसे लगता है जैसे शीशा ही चढ़ा दिया गया है, और फर्नीचर इतना खूबसूरत लगता है कोई हद नहीं। बिल्कुल इसी तरह जन्नती औरतें जो जन्नत में जाएंगी तो अल्लाह ताला इनके चेहरे के ऊपर अपने नूर का लेकर चढ़ा देंगे और ये इतनी खूबसूरत हो जाएंगी कि इनके ऊपर जन्नती औरतें भी तजज्जुब किया करेंगी। फिर अल्लाह फरमाते हैं कि एहसान का बदला एहसान होता है। ये मेरे वो बंदे थे जिन्होंने दुनिया में रहते हुए गुनाहों से अपने आप को बचाया और अपने नफ्स को सब्र दिलाया और दुनिया में छोड़ के मेरे पास आ गए। अब इनका बदला मैं इनको दे रहा हूँ कि मैं इनको आखिरत में बादशाहों जैसी जिंदगी अदा कर रहा हूँ। अल्लाह ताला हमें भी अपनी पसंदीदा जगह जन्नत अता फरमाए और हमारे लिए अल्लाह आज की रात में फैसला फरमा दे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तौबा के कलिमात पहले पढ़ लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, आमनतु बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिरी वल कद्रि खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बअसि बादल मौत। आमनतु बिल्लाही कमा हुआ बिअस्माइही व सिफातिही व कबिलतु जमीअ अहकामिही इकरारुम बिल्लिसानि व तस्दीकुम बिल्कल्ब अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु أن محمدا عبده ورسوله أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه برحمتك يا أرحم الراحمين। इन कलिमात को पढ़ने से हम तो बताए हो चुके हैं चंद मामूलात हैं जिनको बकायदगी से करेंगे तो अल्लाह ताला दिल को मुनव्वर करेंगे। उनमें पहला अमल है 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार सुबह शाम पढ़ना, दूसरा अमल है 100 मरतबा दुरूद शरीफ़ सुबह शाम पढ़ना, तीसरा अमल है कुरान मजीद की तिलावत रोज़ाना करना, चौथा अमल है चलते फिरते हर वक्त दिल में अल्लाह को याद करना, और छठा अमल है मुराकबा 15-20 मिनट सुबह और 15-20 मिनट शाम करना। इंशाल्लाह हम बाकायदगी से ये अमल करेंगे तो अल्लाह की मोहब्बत हमारे दिल में बढ़ेगी और अल्लाह ताला हमें अपनी मोहब्बत की लज्जत अता फरमाएंगे। दुआए अल्लाह सबको अपने मकबूल बंदों में शामिल फरमाए। दुआ से पहले थोड़ी देर के लिए मुराकबा कर लीजिए। किसी अमल पे सहारा
ही नहीं है अपने किसी अमल पे सहारा ही नहीं है तौबा किए बगैर गुजारा ही नहीं है तौबा किए बगैर गुजारा ही नहीं है। सुनता भी है सवाल वो देता भी है जवाब, सुनता भी है सवाल वो देता भी है जवाब। गाफिल के दिल से पुकारा ही नहीं है, गाफिल है तू के दिल से पुकारा ही नहीं है तौबा किए बगैर गुजारा ही नहीं है। हर जाविये से देखा जहाँ तक नजर गई, हर जाविये से देखा जहाँ तक नजर गई, रहमत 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 का उसकी को किनारा ही नहीं है। हर जाविये से देखा जहाँ तक नजर गई, हर जाविये से देखा जहाँ तक नजर गई, रहमत का उस की को रहमत का उसकी को किनारा ही नहीं है, तौबा किए बगैर गुजारा ही नहीं है। उसके सिवा झुकाए कहीं पर बसर जबी, उसके सिवा झुकाए कहीं पर बसर जबी, ये बात किबरिया को गवारा ही नहीं है, ये बात किबरिया को गवारा ही नहीं है, तौबा किए बगैर गुजारा ही नहीं है। महशर में
हशर में मुंह दिखाएंगे। आका को किस तरह हशर में मुंह दिखाएंगे, आका को किस तरह, आका आका निगल कहा ये हमारा ही नहीं। इलाह इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। दुआ कर लीजिए। सुभान रब्बियल आला अल वहाब, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बाद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। अल्लाह आपके आजीज़ और मिस्कीन बंदे आपके दरबार में हाजिर हैं। अल्लाह हमारी हाजिरी को कबूल फरमा। अल्लाह हमारी ख़ताओं से दरगुजर फरमा। अल्लाह हमारे ऐबों की पर्दा पोशी फरमा। ऐ बेकसों के दस्तगीर, ऐ टूटे दिलों को तसल्ली देने वाले, ऐ खाली झोलियों को भर देने वाले, ऐ गुनाहगारों के गुनाहों को नेकियों में बदल देने वाले। अल्लाह हमने भी दामन फैला रखे हैं, अल्लाह हमने भी हाथ उठाए हुए हैं। अल्लाह आपसे आप ही को चाहते हैं। अल्लाह हमें अपनी रजा अता फरमा दीजिए। अल्लाह हम आपको नाराज नहीं करना चाहते। अल्लाह हम गलती कर बैठते हैं, प्यारे अल्लाह माफ कर दीजिए। अल्लाह माफ कर दीजिए। अल्लाह हमें माफ फरमा दीजिए। अल्लाह अगर आपने माफ नहीं करना फिर भी माफ कर दीजिए। अल्लाह अगर आप माफ नहीं करेंगे, दुनिया में पहचान ही आपका नाम बना हुआ है। लोग कहेंगे उस परवरदिगार का नाम ले, परवरदिगार का नाम लेते हो, वो भी तुमसे नाराज हो गया। अल्लाह ये ताने बर्दाश्त नहीं हो सकेंगे। ए दुआ फरियाद कर अर्शे बरी को थाम के, ए खुदा रुख फेर दे अब गर्दिशे अय्याम के। खल्क के रांधे हुए, दुनिया के ठुकराए हुए, आए हैं अब तेरे दर पर हाथ फैलाए हुए। हद परस्तों की अगर की तूने दिल जो ही नहीं,
ताना देंगे बुत के मुस्लिम का खुदा कोई नहीं। खार हैं बदकार हैं डूबे हुए जिल्लत में हैं, जो भी हैं आका तेरे महबूब की उम्मत से है। अल्लाह जैसे भी है आपके महबूब की उम्मत ही है। अल्लाह बेटा जितना भी बुरा हो जाए माँ फिर भी उससे मोहब्बत करती है, कहती है ये बिगड़ गया लेकिन मेरा तो बेटा है। अल्लाह नफ्स शैतान ने हमें भटका दिया, बंदे तो आप ही के हैं, मौला हमें सवार दीजिए, मौला पाक साफ कर दीजिए। अल्लाह आपके महबूब ने इरशाद फरमाया पूरी इंसानियत के कुलूब आपकी दो उंगलियों के दरमियान है, ये कल्बुहा कैफा यशा आप जिसका दिल जिस तरफ चाहे फेर देते हैं। अल्लाह हमारे दिलों में नेकी को डाल दीजिए, अल्लाह हमारे दिलों से अलग दुनिया की मोहब्बत को निकाल दीजिए। अल्लाह हम आपके सामने अपना दिल पेश करते हैं, अल्लाह हमारे दिलों में आ जाइए, अल्लाह हमारे दिलों में समा जाइए, प्यारे अल्लाह हमारे दिलों में छा जाइए। अल्लाह रहम करम वाले मामले फरमा। ऐ अल्लाह हमारे एक एक सुन्नत पर हमें सुन्नत के ऊपर अमल करने की तौफीक नसीब फरमा। अल्लाह क़यामत वाले दिन अपने महबूब की शिफाअत नसीब फरमा। अल्लाह क़यामत वाले दिन इज्जतों के साथ खड़ा होना नसीब फरमा। अल्लाह अगर आपने क़यामत वाले दिन हमारे नामा आमाल को खोल दिया, अल्लाह आपके महबूब भी वहीं पर होंगे, अल्लाह और भी अंबिया और नेक लोग होंगे। अल्लाह ऐसा ना हो हमारा नाम आमाल खुल गया, आपके महबूब फरमाए मैंने दुनिया में कहा था ला तुसव्विदु वजही यौमल क़ियामा, उम्मत यो क़यामत वाले दिन मेरे चेहरे को काला न कर देना, क्या कर तू करके आए। अल्लाह हम कैसे खड़े हो सकेंगे, अल्लाह कैसे अपना चेहरा दिखा सकेंगे। अल्लाह जिनकी शिफात पर ही जिंदगी गुजार रहे हैं, जिनकी सिफारिश पर ही जन्नत जाने की उम्मीद है, अल्लाह अगर उन्होंने भी ये फरमा दिया हम कहाँ जाएंगे। अल्लाह हमें कहीं पना नहीं मिलेगी, आपकी एक रहमत है जहाँ पना मिल सकती है। मैं कहीं जहाँ मैं अमा मिली, जो अमा मिली तो कहाँ मिली, मेरे जुर्म खाना खराब को तेरे अपव बंदा नवाज में। अल्लाह रहम फरमा दीजिए, अल्लाह करम फरमा दीजिए। अल्लाह हम ऐसे वक्त में पैदा हुए जब आपके महबूब इस दुनिया से तशरीफ ले जा चुके थे। अल्लाह अब हम ये दुआ करते हैं हमें इस दुनिया में ख्वाब में अपने महबूब की ज़ियारत नसीब फरमा। अल्लाह क़यामत वाले दिन भी अपने महबूब की ज़ियारत नसीब फरमा। अल्लाह कुरान मजीद में आपने इरशाद फरमाया क़यामत वाले दिन आप कुछ लोगों को अंधा खड़ा करेंगे। अल्लाह अगर आपने हमें वहाँ अंधा खड़ा कर दिया हम वहाँ भी ज़ियारत से महरूम रहेंगे, फिर अल्लाह इस दोहरी महरूमी से हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह बहुत दिल चाहता है उन चेहरे को देखें जिसे आपने वज़ुआ कहा, उन जुल्फों को देखें जिसे आपने वल्लेल कहा। अल्लाह वो चेहरा कितना खूबसूरत होगा, आसमान की तरफ उठता था, आप फरमाते हैं पद नरा तकल्लुब वजही का फिस्समा। अल्लाह हमें भी उस चेहरे का दीदार करवा दीजिए। अल्लाह हम इस काबिल तो नहीं, बहुत गुनाहगार हैं, लेकिन अल्लाह हमने अपने बड़ों से सुना है कि आपके महबूब ने फरमाया क़यामत वाले दिन कुछ लोग ऐसे होंगे जब वो क़यामत वाले दिन खड़े होंगे आप उनको देखकर मुस्कुराएंगे, वो आपको देखकर मुस्कुराएंगे। अल्लाह हम इस काबिल नहीं लेकिन आपकी रहमत को देखते हैं, अल्लाह मांगने को जी चाहता है। अल्लाह हम भी क़यामत वाले दिन खड़े हों आप हमें देखकर मुस्कुराएं, हम आपको देखकर मुस्कुराएं, एक आवाज आ जाए या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना इरजई इला रब्बिकि राजियतन मरज़िया फ़ादख़ुली फ़ी इबादी वादख़ुली जन्नती। प्यारे अल्लाह हमारी तमन्नाओं को पूरा फरमा दीजिए। अल्लाह रहम करम वाले मामले फरमा। अल्लाह अदल करे ते थर थर कंबल उचिया शाना वाले, फजल करे ते बख्शे जावर मेजे भी मुँह काले। अल्लाह हम आपसे आपके फजल की उम्मीद रखते हैं,
प्यारे अल्लाह फजल फरमा दीजिए। अल्लाह आप गजब में थे, गुस्से और जलाल के हालत में थे, शैतान मर्दूत ने आपसे क्यामत तक की मोहलत मांगी, अल्लाह आपने उस वक्त भी उसकी दुआ को कबूल कर लिया। अल्लाह हम तो इस वक्त आपके महबूब के उम्मती हैं, आपके महबूब का कलमा पढ़ने वाले हैं। अल्लाह रमजानुल मुबारक में हालत एतकाफ में आपके घर के अंदर बैठे हुए हैं, अल्लाह आपको राजी करने के लिए आए हैं। प्यारे अल्लाह हमारी भी दुआ को कबूल कर लीजिए, अल्लाह माफ कर दीजिए, प्यारे अल्लाह माफ कर दीजिए। अल्लाह आप तो बहुत रहीम है, अल्लाह आप तो बहुत रहीम है। अल्लाह आपने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वा मसाइला फला तनहर, सवाली को इनकार न करो, झिड़की न दो। अल्लाह जब हम जैसे कमजोरों को यह हुक्म है हम सवाली को इनकार न करें, अल्लाह हम भी तो आपके दर के सवाली हैं। प्यारे अल्लाह इनकार न फरमाइए, अल्लाह इनकार न फरमाइए, अल्लाह आपको इनकार नहीं सुझता। अल्लाह आप हमारी मग़फ़िरत फरमा दीजिए, अल्लाह मग़फ़िरत फरमा दीजिए। अल्लाह एहद करके बैठे हैं आपको करके उठेंगे, प्यारे अल्लाह हमारे इस एहद को पूरा कर दीजिए। अल्लाह हमसे राजी हो जाइए, अल्लाह राजी हो जाइए। अल्लाह आप तो वो परवरदिगार है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला आपके महबूब के कत्ल के इरादे से निकले थे, आपने उन पर भी रहमत की नजर फरमा दी थी। अल्लाह वो तो हिदायत के तलबगार भी नहीं थे, वो तो रहमत के तलबगार भी नहीं थे। अल्लाह हम तो आपसे आपकी रहमत मांग रहे हैं, अल्लाह हम तो हिदायत मांग रहे हैं, प्यारे अल्लाह रहमत फरमा दीजिए। अल्लाह बनी इसराइल का वो शख्स जिसने 99 लोगों का कत्ल कर दिया, अल्लाह तौबा की नीयत से घर से निकला था, मंजिल पर नहीं पहुंचा था, मौत आ गई, आपने मग़फ़िरत कर दी। अल्लाह हम लोग तो एक नेक बंदे की सोहबत में पहुंच चुके हैं, अल्लाह हमने तकाफ में बैठे हुए हैं, आपके दर को पकड़ के बैठे हैं। अल्लाह इस एहद के साथ आपको मना कर उठेंगे, अल्लाह मान जाइए, प्यारे अल्लाह मान जाइए, अल्लाह अब तो मान जाइए ना, अल्लाह मान जाइए। अल्लाह अगर आपने नहीं मानना फिर भी मान जाइए। अल्लाह दुनिया में जब किसी तालिबे इल्म से सवाल किया जाता है उसको दो तीन ऑप्शन दिए जाते हैं, इसमें से जो करना है कर लो। अल्लाह हमारे सामने कोई ऑप्शन नहीं, हमें बस आपको मनाना है, अल्लाह कोई ऑप्शन नहीं है, अल्लाह मान जाइए, प्यारे अल्लाह मान जाइए, अल्लाह मान जाइए। अल्लाह कैसे आपको मनाए कि आप उनसे राजी हो जाइए, अल्लाह मान जाइए। अल्लाह आपने मूसा अलैहि सलाम को कोहतूर पर बुलाया और वहां पर उनके ऊपर अपनी तजल्ली डाल दी, अल्लाह वो जो दूर है बहुत दूर है, अल्लाह यही हमारे दिलों पर अपनी तजल्ली फरमा दीजिए। अल्लाह आपके चेहरे के उस नूर के तुफैल मांगते हैं जिससे दुनिया भर की जुल्मतें रोशन हो गई, सब जुल्मतें खत्म हो गई, अल्लाह हमें माफ कर दीजिए। अल्लाह दूर करीब से कितने लोग उम्मीदें लेकर आए हैं, अल्लाह हम सब की उम्मीदों को पूरा फरमा दीजिए। अल्लाह दूर बैठे लोग जो इस दुआ को सुन रहे हैं या जिन तक ये आवाज पहुंच रही है, अल्लाह उनको भी अपनी रजा नसीब फरमा, अल्लाह उनको भी खुशियों वाली जिंदगी नसीब फरमा, अल्लाह उनको भी दीन वाली जिंदगी नसीब फरमा, अल्लाह उनको भी महबूब की सुन्नत वाली जिंदगी नसीब फरमा। ए अल्लाह हमारे तीनों हरम की हिफाजत फरमा, अल्लाह उम्मत मुस्लिमा की जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा, अल्लाह उम्मत मुस्लिमा जवाल पज़ीर हो चुकी है, अल्लाह उम्मत मुस्लिमा को इज्जत रफ्ता नसीब फरमा। अल्लाह एक मर्तबा कबीला तय की एक औरत आपके महबूब के सामने से नंगे सर गुजर गई थी, आपके महबूब ने अपनी चादर से उसके सर को ढांप दिया था, अल्लाह आज आपके महबूब की उम्मत अकवाम आलम के सामने नंगे सर खड़ी है, अल्लाह उम्मत का सर ढांप लीजिए, अल्लाह उम्मत मजलूम बनी हुई है, अल्लाह जब से पैदा हुए हैं
जिल्लत वाली नजर से देखते हैं। अल्लाह कब इज्जतों वाले दिन आएंगे, अल्लाह कब इज्जतें मिल जाएंगी। अल्लाह रहम फरमा दीजिए। अल्लाह दुनिया का कौन सा पत्थर ऐसा है, कौन सी जमीन की मिट्टी ऐसी है जो मुसलमानों की मजलूमियत की गवाही नहीं दे रही। अल्लाह हर तरफ देखिए, मुसलमानों को मारा जा रहा है, मुसलमानों को काटा जा रहा है, मुसलमान कह रहे हैं अल्लाह तू कहां है। अल्लाह फरमा दीजिए मेरे बंदो फिक्र ना करो, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं। अल्लाह आ जाइए ना, मुसलमानों की मदद फरमा दीजिए, अल्लाह मुसलमानों की मदद फरमा दीजिए। अल्लाह कुफार को तो अपनी ताकत पर नाज है, अल्लाह उनको अपने असलहा पर नाज है, अल्लाह हमें आपके बंदा होने पर नाज है। अल्लाह मदद फरमा दीजिए, अल्लाह मुसलमानों के पलड़े में अपनी मदद को उतार दीजिए। अल्लाह के फरिश्ते बदर में मुसलमानों की मदद को नाजिल हुए, अल्लाह आपके महबूब के इरशाद के मुताबिक वो दुनिया में ही मुसलमानों की मदद के लिए मौजूद है। अल्लाह फरिश्तों के लश्करों को भेज दीजिए। अल्लाह बहुत जिल्लत के दिन नहीं देखे जाते। अल्लाह अब तो ये मामला हो गया, आपका घर भी बंद पड़ा हुआ है, अल्लाह लोगों को आने से मना कर दिया, अल्लाह अपने घर को आबाद फरमा दीजिए, अल्लाह अपने घर को आबाद फरमा दीजिए। अल्लाह हम मानते हैं हमारी गलतियां हमारी कोताहियां हैं, लेकिन अल्लाह अपना घर तो आबाद कर दीजिए, अल्लाह अपने घर को तो आबाद कर दीजिए, अल्लाह अपने महबूब के दर को अल्लाह दोबारा से अल्लाह ये जो मामला है खत्म फरमा दीजिए। अल्लाह हजारों लोग वहां पर पहुंचकर आपके महबूब के ऊपर दरूद शरीफ पढ़ते थे, अल्लाह आपके महबूब भी इंतजार में होंगे कब ये उम्मतिया है मुझ पर सलातो सलाम पढ़े। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमा दीजिए। अल्लाह हम आपके महबूब की खिदमत में हाजिर होना चाहते हैं। अल्लाह रहम फरमा दीजिए। अल्लाह हम मानते हैं हमारे गुनाह बहुत है, अल्लाह हमें न देखिए, हमारे आमाल को न देखिए, अल्लाह अपने महबूब के आंसुओं को देख लीजिए। अल्लाह आपको गुंबद खजरा के मकीन का वास्ता, अल्लाह आपको आपके महबूब के लंबे सजदों का वास्ता, अल्लाह आपको उम्मती उम्मती की सदाओं का वास्ता। अल्लाह रहम फरमा दीजिए। अल्लाह दूर करीब से जितने लोग मौजूद हैं अल्लाह सब की दिली नेक तमन्नाओं को पूरा फरमा दीजिए। अल्लाह हम सब के जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। अल्लाह हमारे इस सारे मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। अल्लाह इस मुल्क को दीन का किला बना। जो इस मुल्क के दुश्मन है अल्लाह उनको हिदायत नसीब फरमा। जिनकी किस्मत में हिदायत नहीं अल्लाह चुन चुन के दफा दूर फरमा। अल्लाह हमारी सरहदात की हिफाजत फरमा। अल्लाह हमारी अफवाज की हिफाजत फरमा। अल्लाह मुल्क का जो भी खैर खा है अल्लाह उसकी हिफाजत फरमा। अल्लाह जो भी मुल्क का दुश्मन है अंदरूनी या बैरूनी सबको अल्लाह दफा दूर फरमा। अल्लाह मुल्क मुख्तलिफ बहरानों का शिकार है, अल्लाह उन तमाम बहरानों को अपनी रहमत से खत्म फरमा। अल्लाह जो भी मुसलमान जहां भी परेशान है अल्लाह तमाम परेशानियों को खुशियों में तब्दील फरमा। अल्लाह बीमारों को शिफाए कामला अजला मुस्तमिरा दायमी नसीब फरमा। जाहिरी और बातनी हर तरह की बीमारी को खत्म फरमा। अल्लाह औलादों को नेकुकार बना, फरमा बरदार बना। अल्लाह वालदैन की आंखों की ठंडक बना, वालदैन की खिदमत करने की तौफीक नसीब फरमा। अल्लाह जिनकी अभी तक शादी नहीं हुई अल्लाह उनको नेक कदरदान रिश्ते नसीब फरमा। अल्लाह जो बड़ी उम्र के हैं अल्लाह उनको अपनी मार्फत नसीब फरमा। जो नौजवान हैं अल्लाह उनके दिलों में अपनी मोहब्बत को पैदा फरमा। अल्लाह हमारी क़यामत तक आने वाली नस्लों को अपने दीन के लिए कबूल फरमा। अल्लाह आपके महबूब ने और जितने अंबिया आए जितने नेक लोग आए उन्होंने जो खैरें मांगी वो खैरें हमें भी अता फरमा। जिन शुरूर से पनाह मांगी हमें भी पनाह अता फरमा। अल्लाह हमारे अजीज व अकारिब मशायख जो फौत हो गए अल्लाह उनकी मगफिरत फरमा। जिनकी आपने मगफिरत कर दी कुर्ब के आला तरीन दरजात अता फरमा। अल्लाह
की कब्रों पर करोड़ों अरबों खरबों रहमत नाजिल फरमा। अल्लाह उनकी कब्रों को जन्नत के बाहों में शामिल फरमा। अल्लाह हमने अपनी औकात के बखदर मांगा, अल्लाह हमें अपनी शान के मुताबिक अता फरमा। प्यारे अल्लाह जो मांगा अता फरमा, जो मांगना चाहिए था नहीं मांग सके हमें वो भी अता फरमा। हमारी इन दुआओं को अपनी रहमत से कबूल फरमा। अल्लाह हमारे हजरत जी दामद बरकात उनकी जिंदगी में बरकत अता फरमा। कदम कदम अपनी मदद शामिल हाल फरमा। अल्लाह दुश्मनों की दुश्मनी से महफूज फरमा। अल्लाह बुरी नजर वालों की नजर से महफूज फरमा। हासिदीन के हसद से महफूज फरमा। कीने वालों के कीने से महफूज फरमा। ऐ अल्लाह जो मुताल्लिकीन है अल्लाह सबको अपने मुहिब्बीन बंदों में शामिल फरमा। अल्लाह जो मुआविनीन है अल्लाह उनको अपनी मोहब्बत नसीब फरमा। अल्लाह इस इदारे और मस्जिद का जो तआवुन करने वाले हैं अल्लाह उनको अपने मोहब्बत करने वालों में शामिल फरमा। अल्लाह जो काम करने बाकी है, जो मंसूबा जात है अल्लाह अपनी रहमत से उनको पाए तकमील तक पहुंचा। अल्लाह गैब से मदद फरमा। अल्लाह हमारी इन दुआओं को अपनी रहमत से कबूल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही अजमाईन बिरहमतिका या अरहमर रहीमीन।